अल्लाह फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल यू पी अपडेट तो आज हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट जॉब्स के हवाले से जो दोस्त पाई हमारे दो जॉब की तलाश में आज की वीडियो उनके लिए अलाइड बैंक के अंदर जॉब्स आ चुकी हैं के साथ में डिटेल शेयर करता हूं यहां पर एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन चाहिए फ़्रेश कैंडिडेट्स के, के लिए जॉब हैं और एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशन जो चाहिए आपको वो है एम बी एम कॉम मास्टर्स इन बैंकिंग एंड फिनंस और बिजनेस फोर ईयर्स बी बी एनर्स और फ्रॉम एच एस सी रिकोगनाइज यूनिवर्सिटी से आपका बी बी ए कम्प्लीट होना चाहिए और इसी तरह मास्टर डिग्रीज हैं और ग्रेजुएशन फोर ईयर्स है कॉमर्स की फील्ड है टेक्नोलॉजी एंड डिजिटल बैंकिंग विल बी एन एडेड एडवांटेज ठीक है उसके बाद सी जी पी कितना चाहिए नॉट लेस दैन थ्री कोमोटिटिव ग्रेडिंग पॉइंट एवरेज सी जी पी आपका जो है थ्री से कम नहीं होना चाहिए या फिर एटी परसेंट मार्क्स से बह आपके मार्क्स होने चाहिए एक्सपीरियंस जो है वो नॉट असेंशली रिक्वायर्ड बट मे बी प्रेफर्ड एक्सपीरियंस आपको नहीं चाहिए लेकिन अगर लेकिन अगर होगा तो लेकिन अगर आपका एक्सपीरियंस होगा तो आपको प्रेफर किया जाएगा एज नॉट मोर दैन ट्वेंटी सेवन ईयरस ऑन जून थर्टी टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव जून तीस तक जो है आपकी एज ट्वेंटी सेवन ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए लास्ट डेट टू अप्लाई जो है वो संडे जून पंद्रह दो हज़ार पच्चीस है आखिरी तारीख जो है वो पंद्रह जून जो है वो लास्ट डेट है यहाँ पर आपने अप्लाई कैसे करना है वो आपके साथ में इंफॉर्मेशन शेयर करता हूँ अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको अप्लाई नाउ का बटन मिल जाता है आपने अलाइड बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है गूगल में जाके आपने लिखना है अलाइड अलाइड बैंक कैरियर लिखेंगे आप तो आपके सामने इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पर आपको अप्लाई नाउ का बटन भी मिल जाएगा यहाँ पर अप्लाई नाउ इसके अलावा एक और पोस्ट है वो भी आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ उसके लिए और जो नेक्स्ट जॉब है वो है बिजनेस डेवलपमेंट ऑफिसर की इसके लिए एबिलिटी क्या चाहिए एबिलिटी टू इफेक्टिवली मैनेज द सेल्स एंड अचीव मंथली टारगेट्स इसमें आपको टारगेट्स दिए जाते हैं टारगेट्स वाली जॉब अगर बंदे की डीलिंग अच्छी हो तो बहुत बंदा इसमें ग्रूम कर सकता है तरक्की कर सकता है लेकिन अगर आपकी डीलिंग थोड़ी कम है आप इंटरवर्ड पर्सनैलिटी हैं आप कम लोगों से बात करना पसंद करते हैं तो बहुत ही मुश्किल हो जाता है क्योंकि टारगेट और प्रेशर वाली जॉब होती थोड़ी है ठीक है और कंज्यूमर प्रोडक्ट क्रॉस सेलिंग म्यूचुअल फंड प्रोडक्ट्स इस तरह की कुछ चीज़ें होंगी जिसकी आपने टारगेट अचीव करने होंगे क्वालिफिकेशन की अगर हम इसकी बात करें तो इसमें मिनिमम बैचलर डिग्री चाहिए आपको कोई भी बैचलर डिग्री प्रेफरेबली इन द फील्ड ऑफ कॉमर्स में अगर होगी तो प्रेफर किया जाएगा क्योंकि वह बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड होती है इसके अलावा आपको बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड बैंकिंग बिजनेस फील्ड फ्रॉम रेपूटेट यूनिवर्सिटी और सी जी पी इसमें कम मांगी गई है मिनिमम टू पॉइंट फाइव है सेकेंड डिवीजन भी चल जाएगी फोर्टी फाइव परसेंट से मार्क्स कम नहीं होने चाहिए 45 फाइव परसेंट से बावजूद अगर आपके मार्क्स हैं अपनी बैचलर डिग्री में वो भी चल जाएंगे इंडस्ट्री जो है बैंकिंग है फंक्शनल एरिया जो है सेल्स एंड बिजनेस डेवलपमेंट है टोटल पोजीशन 35 प्लस पोस्ट हैं और जॉब शिफ्ट फर्स्ट शिफ्ट डे के अंदर है मॉर्निंग दिन के टाइम है जॉब टाइप जो होगी कॉन्ट्रैक्ट होगी परमानेंट नहीं होगी और जॉब लोकेशन आल सिटीज़ इन पाकिस्तान तमाम पाकिस्तान के शहरों के अंदर लोकेशन अवेलेबल है इनकी जॉब्स की और जेंडर की भी कोई प्रेफरेंस नहीं है मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं एज जो है अठारह से पैंतीस साल होनी चाहिए मिनिमम एजुकेशन जो है वो बैचलर होनी चाहिए कैडिड लेवल फ्रेश भी चल जाएगा एंट्री लेवल है तो भी चल जाएगा अप्लाई बिफोर जून अलेवन आज एकम जून को मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और ग्यारह जून से पहले पहले आपने अप्लाई करना है और पोस्टिंग डेट जो है वो बाईस मई है जून जुलाई अगस्त जो जॉब की जो, जो पोस्टिंग डेट है वो बाईस मई है ठीक है यहाँ पर भी नीचे आपको अप्लाई नाओ का बटन मिल जाता है यहाँ से आप अप्लाई नाओ के बटन पर क्लिक करेंगे तो आप इस जॉब के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और यहाँ पर फिर मज़ीद अप्लाई नाव के बटन पर क्लिक करेंगे सैलरी अगर इसकी हम बात करें थर्टी फाइव थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ है और इसी तरह जो दूसरी जॉब थी उसके नीचे भी अप्लाई नाव का बटन मिल जाता है आपको ये एम टी ओ की जो जॉब थी इसके नीचे भी अप्लाई नाओ का बटन है यहाँ पर आप लाइनों पर क्लिक करना है आपने आके यहाँ पर ऐसे आपका सी एन आई सी पूछेगा आपसे अपना सी एन आई सी आपने इंटर करना है उसके बाद सी एन आई सी के बाद फर्स्ट नेम है मोबाइल नंबर है लास्ट नेम मैं टाइटल तो जो भी है आपका एम टी ओ है जेंडर है इस तरह मेरिटल स्टेटस डेट ऑफ बर्थ एड्रेस बेसिक सी चीज़ें हैं पोस्टल कोड या आपको नहीं पता तो आप इंटरनेट से चेक कर सकते हैं अपने एरिया का पोस्टल कोड क्या है हर एरिया का डिफरेंट होता है सेल नंबर ऑफिस नंबर एड्रेस वहाँ इस तरह एंड पर आप इसके लिए अप्लाई कर देंगे अगर फिर भी आपको कन्फ्यूजन है आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं हमारे यूबी अपडेट चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली जॉब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच सके दो में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज़